एक बड़ी खूबसूरत हदीस रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब फरमाता है एक बंदा है, उसको मैंने आंखें नहीं दी, अंधा है, पैदाइशी अंधा है या बाद में किसी वजह से हो गया, वो बीना नहीं है, नाबीना है, उसके पास आंखें नहीं, लेकिन उसने जिंदगी भर सब्र किया, सुबह कयामत वो खड़ा हुआ तो रब ने करीम ने फरिश्तों से फरमाया, फरिश्तों इसको मैंने आंखें नहीं दी, बेचारा ना बेटी देख सका, ना बेटा, ना बाप देख सका, ना माँ, ये कोई दुनिया का नजारा नहीं कर सका, तुम बताओ इसका अजर क्या है। फरिश्ते कहते हैं मौला जन्नत का आला दर्जा दे दे, अल्लाह इसे बेहिसाब बख्श दे, या अल्लाह इस पर रहमतों के दरवाजे खोल दे, या अल्लाह इसको नवाज दे। तो रब फरमाते इसने सारी जिंदगी बगैर आंखों के सब्र किया है, इसे सिर्फ जन्नत नहीं मिलेगी बल्कि आज इसे इसका रब अपना दीदार भी कराएगा।